जय जोहार जय छत्तीसगढ़। मैं आप मन के नोहर साहू एसी टेक्नीशियन। मैं आज एक रायपुर कोटा में आया हूँ फ्रिज बनाए बर। नया फ्रीजर डाले हम और फ्रीजर फट गिरी से बर्फ़ निकालत तो ये मैं गैस डाले हूँ पूरा सेटिंग के साथ अच्छे से फ्लशिंग व्लशिंग करके R134 गैस डाले हैं और भारी सुंदर चलत है एकदम मस्त।